हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है रसोई फैमिली ब्लॉग्स में। तो गाइस, जो कि मैं 4 बजे उठ गई थी और उठ कर मैं चूल्हा जला दी थी। तो देख सकते हैं मैं इधर खाना चढ़ाई हूँ। देख सकते हैं 5 बज रहा होगा, देख सकते हैं, नहीं 6 बज चुका है। तो गाइस इधर मेरी बेटी अभी तक सो रही है, देख सकते हैं इधर। अभी हम बनाएंगे सब्जी, तो आलू और टमाटर है तो बनाएंगे। इधर मेरा खाना बन रहा है, तो देख सकते हैं, जो कि आज खाना ही बनेगा कि आटा ख़त्म हो चुका है तो रोटी नहीं बनेगा। तो गाइस इधर देख सकते हैं कितना सो रही है अभी तक भी, देख सकते हैं। और थोड़ा आएगा तो गिर जाएगा, देख सकते हैं। तो सब कोई सो रहा है, देख सकते हैं। और बज चुका है 6, तो देख सकते हैं सुबह का 6। तो गाइस इधर जो कि भुंजिया बन रहा है, बीन्स का भुंजिया। और इधर जो कि मेरा दाल बन चुका है, देख सकते हैं मेरा दाल बन चुका है। और इधर मेरा खाना बन गया है, देख सकते हैं। और इधर देखिए इसका उठ गई है, कैसे बदमाशी कर रही है, देख सकते हैं। सब कोई अभी उठ गया है, कोई ब्रश करने गया है और कोई नहाने के लिए गया है, देख सकते हैं। अरे ये देखिए कैसा बदमाशी कर रही है, ये देखिए। तो ये अभी स्कूल जाएगा, तैयार हो रहा है, देख सकते हैं। अरे ये मेरे को मार रही है, देखिए ये डंडा लेके इसको भी मार रही है। बाबू डंडा नहीं पकड़ने, उसका छोटा भाई को भी मारती है ये तो। और देखो फिर बदमाशी कर रही है, फिर से डंडा लेके आ रही है। हम नहीं दिए हैं, चलो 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 चलो। देखिए देती नहीं है, कभी रोएगी, अभी मार खाएगी। झूठ मूठ कर रोएगी, अभी झूठ मूठ कर रोएगी। टाटा कर देंगे। हाँ, ये दोनों अभी निकल गया स्कूल, ये देख सकते हैं। ये देखिए, बाय करो, बाय करो, बाय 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 बाय, ज्योति बाय करो। बाय बाय। अभी जा रहे हैं, टाटा बाय। उधर जाएगा, उधर सामने में ही पड़ता है स्कूल, वो जो दिख रहा है उस पर जाएगा, इधर से जाएगा। टाटा करो नैतिक। तो गाइस वो देखिए अभी जा रहा है, वो देखिए थोड़ा थोड़ा दिख रहा है, देख सकते हैं। हम अभी यहाँ पर बैठे हैं, थोड़ा थोड़ा धूप लग रहा है। आज तो बादल मौसम क्या है, शायद बारिश करेगा। और ये देखिए, ये क्या नाम है, नाम बताओ पहले। नैतिक। नैतिक क्या है? नैतिक मुन्ना। नैतिक मुंडा। आज किसका जन्मदिन है? नैतिक मुंडा का जन्मदिन है ना? हाँ, आज केक खिलाएगा ना सबको? हाँ, खिलाएगा है ना? आज इसका बर्थडे है, केक खिलाएगा, है ना? और इधर मेरा बेटी बैठी हुई है, देख सकते हैं। इसको थोड़ा सर्दी लग गया है, खांसी पकड़ लिया है मेरा बेटू को, है ना बेटू? हेलो बोलो ना, हेलो हेलो बोलो, हेलो। ये अभी नहीं बात कर रही है ना, तो शाम को केक खिलाएंगे, है ना? और इधर मीरू आज स्कूल नहीं गई है,
क्यों नहीं गई आज स्कूल? अरे वो एक तो आ रहा, आजा बाबू आजा, मोटू बाबू कुछ पकड़ा है। मोटू बाबू आ रहा है, आजा बाबू। तो हम लोग यहाँ पर बैठे हैं क्योंकि अभी धूप नहीं दे रहा है तो बहुत ज्यादा ठंड लग रहा है ना। हाँ तो हम लोग यहाँ पर बैठे हैं, थोड़ा थोड़ा धूप आ रहा है, बहुत ज्यादा ठंड लग रहा है। इसको तो खांसी भी पकड़ लिया, ये देखिए नेटा सब निकल रहा है। हेलो बोलो, हेलो हेलो बोलो। देखिए कैसे कर रही है। आंटी बोलो ना, आंटी बोलो, आंटी। तो गाइस देख सकते हैं ये मेरा बेटी नहा ली, नहाई तो नहीं है ना बेटो? नहाई तो नहीं है, कहीं ऐसे ही तेल मालिश कर दिए क्योंकि इसको खांसी हो रहा है ना बेटो। हेलो बोलो, हेलो बोलो। ऐसे कपड़ा उपड़ा पहने और हम भी नहा लिए और अभी जाएंगे पानी भरने। यहाँ पर पानी भरने के लिए रख दी थी, देख सकते हैं पानी भर गया है, लेके जाएंगे अभी घर। तो गाइस जो कि मेरा बेटी को जो कि पोछा लगा के तेल लगा के मालिश करके अभी सो गई, बहुत ज़्यादा खस रही है तो उसका सर्दी भी लग गया है। तो अभी जो कि घर में हम सुला दिए हैं, देख सकते हैं, देखिए सो गई। जो कंबल से हम ढक दिए हैं, जो कि पानी में खेलती रहती है तो उसको खांसी पकड़ लिया। तो छोटा बच्चे को खांसी पकड़ेगा तो वो जो कि उसको दिक्कत होता है, जो कि खांसने में भी, तो इसलिए तो बच्चे का तबीयत खराब रहता तो मेरा भी मन ठीक नहीं लगता, तो इसलिए मैं ढक के थोड़ा सा अभी सो रही है तो सोने देते हैं इसको। तो खस रही है इसलिए मैं इसको नहीं नहलाई हूँ, जो कि तेल लगा के ही इसे हम कपड़ा उपड़ा चेंज करके उसको सुला दी हूँ। तो गाइस मेरा वीडियो यही तक था, जो कि बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइए। चैनल में नए हैं तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो आप लोग के लिए लेके आएंगे। तो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग वीडियो में, तब तक बाय बाय।